हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू मैथ्स मेड इजी। लेट अस कंटिन्यू विथ आर लेक्चर नंबर 2 ऑफ द चैप्टर ट्रिग्नोमेट्री। सो लास्ट लेक्चर में हमने ट्रिग्नोमेट्री के बेसिक्स देखे कि ट्रिग्नोमेट्री में कितने रेशियोज होते हैं, हर एक रेशियोज का फॉर्मूला क्या है। हमने कुछ आइडेंटिटीज भी पढ़ा एंड वी सॉल्व वन सम ऑफ टू प्रूव LHS इक्वल टू RHS। So let us continue with the second sum of exercise 22A from the textbook R.S. Agarwal. And the question is, prove that sec A minus 1 upon sec A plus 1 is equal to 1 minus cos A upon 1 plus cos A. So let us start from the left hand side, LHS. अब लास्ट लेक्चर में मैंने क्या बोला था कि RHS को देख देख के सॉल्व करना है हमको। तो RHS में हमको क्या चाहिए, कौन सा रेशियो चाहिए? तो RHS में इट इज cos A, ओके okay? और LHS में क्या दिया है, sec A। तो sec को हमको कन्वर्ट करना है cos में। तो हाउ टू डू दैट, वी विल डू द रेसिप्रोकल, sec का उल्टा। sec कैन आल्सो बी रिटर्न एज 1 बाय cos, सो वी आर राइटिंग sec A एज 1 बाय cos A माइनस 1 एज इट इज। अगेन द डिनोमिनेटर का sec A वी विल राइट इट एज 1 बाय cos A प्लस 1 एज इट इज। विल टेक LCM हियर। So when we take LCM, the next step we get is 1 minus cos A, the whole divided by cos A, again the whole divided by 1 plus cos A upon cos A. So what is this? We multiply cos A into 1. Cos A into 1 is cos A. Denominator remains the same. cos a into 1 is cos a, denominator remains the same. Now, इधर क्या होगा, ये दोनों denominator same है जो cancel हो जाएगा। इसका मतलब कि next step हमको क्या मिलता है, next step हमको मिलता है numerator में बचता है 1 minus cos a divided by 1 plus cos a and this is the right hand side. So this is a way to solve LHS equal to RHS. We will be either starting from the LHS and bringing the RHS as a last step. Or ya to hum RHS se start karenge aur hum LHS as a last step leke aayenge. Dono ko alag alag solve karna nahi hai. Final step therefore LHS equal to RHS. Okay. Now let us move on to the next question, that is third sum. Sin A into tan A upon 1 minus cos A is equal to 1 plus sec A. We'll start with the left hand side. Sin A into, the dot stands for multiplication. So sin A into tan A divided by 1 minus cos A. Chalo, abhi hum kya karenge? Humko chahiye sab kuch sec mein. Aur sec hota hai cos ka ulta. To hum ek kaam karte hai. Hum is sin ko as it is rakhenge. Tan ko, this is multiplication into, tan ko hum likhenge sin upon cos. To humne tan ke jagah pe likh diya sin upon cos. The whole divided by 1 minus cos A. Okay. So humne kya kiya? Humne baki sari term as it is rakhe. Sif tan ke jagah pe humne likha sin upon cos. Now, let us solve this further. So which is equal to साइन इंटू साइन, ये ऐसे मल्टीप्लाई होगा, साइन इंटू साइन, कॉस के साथ मल्टीप्लाई नहीं होगा। सो साइन इंटू साइन वी गेट साइन स्क्वायर ए द होल डिवाइडेड बाय कॉस ए। अब एक काम करते हैं, दो दो टाइम हम डिनोमिनेटर लाइक साइन स्क्वायर ए अपॉन कॉस ए द होल अपॉन, ये सब लिखने के बजाय हम ऐसा लिखते हैं डिवाइडेड बाय 1 माइनस कॉस ए, 1 माइनस कॉस ए। ओके, नाउ साइन स्क्वायर ए and cos A divided by 1 minus cos A. अभी हम sin square A को लिख सकते हैं 1 minus cos square A. Sin square A. Formula हमने last lecture में पढ़ा था. Sin square A is 1 minus cos square A. फिर बाकी के terms हम as it is लिखते हैं. अब हम एक काम करेंगे, ये जो division है, ये जो division है, इसको convert करेंगे multiplication में. तो division के बदले में हमने लिख दिया multiply. तो उसका effect क्या होगा? ये जिससे भी divide हो रहा है, उसका आ जाएगा reciprocal. Reciprocal याने उल्टा. तो हम लिखेंगे 1 upon 1 minus cos A. ये समझ में आ गया. अब this 1 can also be written as 1 square. 1 square का value 1 नहीं होता है ना? तो हमने 1 को लिख दिया 1 square. तो ये हो गया a square minus b square.
जो हम लिखेंगे ए प्लस बी, फॉर्मूला में एक्सपेंड करेंगे, ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी इंटू ए माइनस बी द होल डिवाइडेड बाय कॉस ए इंटू वन अपॉन वन माइनस कॉस ए, वन माइनस कॉस ए। अब इसमें क्या होगा, ये जो वन माइनस कॉस ए है, वन माइनस कॉस का ब्रैकेट हम कैंसिल कर देंगे तो हमको क्या मिला, हमको न्यूमरेटर में मिला वन प्लस कॉस ए द होल डिवाइडेड बाय कॉस ए। अब ये जो कॉस है जो डिनोमिनेटर में है वो इस वन का भी है, द कॉस बिलोंग्स टू दिस वन, द कॉस ऑल्सो बिलोंग टू दिस कॉस। तो ये जो डिनोमिनेटर है वो वन का भी डिनोमिनेटर है और कॉस का भी डिनोमिनेटर है, हम दोनों को अलग अलग देंगे। तो नेक्स्ट स्टेप में हम ये लिखेंगे वन अपॉन कॉस ए प्लस कॉस ए अपॉन कॉस ए। तो पता चला हमने क्या किया, हमने कॉस का जो डिनोमिनेटर है वो वन के नीचे अलग से लिखा और कॉस के नीचे अलग से लिखा। ओके सो लेट्स सी व्हाट वी गेट हियर। सो इधर कॉस ए और कॉस ए कैंसल हो जाएगा, वन अपॉन कॉस ए इज नथिंग बट सेक ए, कॉस अपॉन कॉस इज वन। तो ये हमको मिल गया हमारा आर एच एस, वॉट वॉज दी आर एच एस, वन प्लस सेक ए। सो वी गॉट वन प्लस सेक ए इज दी आर एच एस राइट हैंड साइड, देयरफॉर एल एच एस इक्वल टू आर एच एस। आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस, इफ यू हैव नॉट अंडरस्टूड एनी ऑफ द स्टेप गो बैक रिवाइंड इट अगेन एंड अगेन, गो थ्रू इट राइट इट एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड, स्टिल इफ यू हैव डाउट यू कैन राइट मी इन द कमेंट बॉक्स। लेट अस मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। सो लेफ्ट हैंड साइड वन अपॉन टेन ए प्लस कॉट ए एंड राइट हैंड साइड कॉस ए इंटू साइन ए। सो लेट अस सॉल्व वन अपॉन, सी ऑलवेज स्टूडेंट्स रिमेंबर यू विल ऑलवेज स्टार्ट बाय कॉपिंग द लेफ्ट हैंड साइड, नेवर एवर स्टार्ट सॉल्विंग एज द फर्स्ट स्टेप। सो वी कॉपीड द लेफ्ट हैंड साइड, नाउ वी विल कन्वर्ट एवरीथिंग इनटू साइन एंड कॉस। जब टू प्रूफ के समय हमको समझ में नहीं आ रहा है कि हम क्या करें, हम कौन सा फॉर्मूला यूज करें, हम कौन सा आइडेंटिटी अप्लाई करें, तो एक बहुत सिंपल टेक्निक है इसका कि जो भी दिया है उसको कॉस और साइन में कन्वर्ट करो, फिर उसको आगे एलसीएम है तो एलसीएम लो, उसको सॉल्व करो एंड सी व्हाट यू गेट। सो एटलीस्ट कुछ स्टेप तो तुम लोग लिख पाओगे। तो टैन की जगह पे हमने लिख दिया साइन ए अपॉन कॉस, हम इसको कन्वर्ट कर रहे हैं साइन और कॉस में, कॉट इज नथिंग बट कॉस अपॉन साइन, हमने लिख दिया कॉस अपॉन साइन। अब हम यहाँ करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, सो जिसको हम एलसीएम भी बोलते हैं, देन ये जो क्रॉस मल्टीप्लाई है, अब एक्चुअली इट इज नॉट सेड एज क्रॉस मल्टीप्लाई बट स्टिल फॉर आर कन्वीनियंस वी टेल इट एज क्रॉस मल्टीप्लीकेशन। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन इज व्हेन वी कंप्लीटली शिफ्ट द डिनोमिनेटर टू एल एच एस एंड आर एच एस। ओके लेट्स कम बैक टू आर टॉपिक, सो लेट अस टेक एलसीएम एंड सॉल्व दिस। सो वन अपॉन साइन ए इंटू साइन ए विल गिव अस साइन स्क्वायर ए, साइन स्क्वायर ए। कॉस ए इंटू कॉस ए विल गिव अस कॉस स्क्वायर ए, कॉस स्क्वायर ए द होल डिवाइडेड बाई डिनोमिनेटर इंटू डिनोमिनेटर। सो वॉट इज साइन स्क्वायर प्लस कॉस स्क्वायर, इट्स वन। ये डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर ऊपर चला जाएगा, न्यूमरेटर के साथ मल्टीप्लाई होगा। सो वन इंटू साइन इंटू कॉस ए इज साइन इंटू कॉस ए, वी आर राइटिंग इट एज इट इज। और साइन स्क्वायर प्लस कॉस स्क्वायर ए का वैल्यू लिखेंगे वो होता है वन। तो हमको ये क्या मिला, हमको ये आर एच एस मिला, दैट इज कॉस ए इंटू साइन ए, वी विल राइट आर एच एस। Therefore, LHS is equal to RHS, hence proved. Now, we are moving to the next question, that is question number 5. Question number 5. And the question is 1 plus tan A, 1 plus tan A, the whole square, 1 plus tan A, the whole square, plus 1 minus tan A, the whole square. 1 minus tan A the whole square equal to 2 sec square A, 2 sec square A। अब हम क्या करेंगे, हमने ना आइडेंटिटी पढ़ा है A plus B the whole square and A minus B the whole square, उस आइडेंटिटी में इसको सब्सटीट्यूट करेंगे। ओके सो लेट अस स्टार्ट सॉल्विंग द लेफ्ट हैंड साइड, LH is equal to 1 plus tan A the whole square and plus 1 minus tan a the whole square. So what is a plus b the whole square? A plus b the whole square is a square
टू ए बी प्लस बी स्क्वायर, इस तरीके से फॉर्मेट बना लो, उसके अंदर बाद में हम फिल करेंगे। तो ए के जगह पे क्या लिखेंगे, वन, ओके वन वन लिख दिया। बी के जगह पे क्या लिखेंगे, टेन ए, तो इधर आ गया टेन ए, इधर आ गया टेन ए। अब दूसरा ब्रैकेट, ए स्क्वायर माइनस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर, ए की जगह पे क्या लिखेंगे, वन, बी के जगह पे क्या लिखेंगे, टेन ए टेन ए टेन ए टेन ए। सो दिस इज वन स्क्वायर दैट इज वन, टू इंटू वन, टू इंटू टेन ए दैट इज टू टेन ए, देन टेन ए द होल स्क्वायर इज टेन स्क्वायर ए, वन का स्क्वायर वन, टू इंटू टेन ए इज टू टेन ए प्लस टेन स्क्वायर ए। अब इसमें टर्म्स कौन से ऐसे टर्म्स है जो एग्जैक्टली सेम है और साइन अलग है, वो है प्लस टू टेन ए माइनस टू टेन ए, जो कैंसिल हो जाएगा। बचा क्या, वन प्लस वन दैट इज टू, टेन स्क्वायर ए प्लस टेन स्क्वायर ए दैट इज टू टेन स्क्वायर ए, इसमें कॉमन क्या है, टू, ब्रैकेट में क्या बचेगा, वन प्लस टेन स्क्वायर ए। ए व्हाट इज आइडेंटिटी वन प्लस टेन स्क्वायर ए, इट इज नथिंग बट सेक स्क्वायर ए। सो वी गॉट दी आर एच एस, देयर फोर एल एच एस इक्वल टू आर एच एस। होप यू हैव अंडरस्टूड दिस। प्रैक्टिस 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 स्टूडेंट्स, प्रैक्टिस टू इंक्रीज योर मार्क्स। सो सिर्फ देखना काम नहीं करेगा, अगर आप सिर्फ यूट्यूब में से देख रहे हो तो वो आपको किसी भी तरीके से यूजफुल नहीं होने वाला है। आपको हर एक सम को देख के पॉज करके फिर उसको सॉल्व करना है, एंड द बेस्ट वे इज वन टाइम देख के सॉल्व करो और सेकेंड टाइम बिना देखे सॉल्व करो, टू टेस्ट योर सेल्फ के क्या तुमको सारे स्टेप्स मेथड और कॉन्सेप्ट याद है। सो प्रैक्टिस सच टाइप ऑफ सम्स, देर आर मेनी सम्स इन टोटल, आई विल बी टीचिंग यू ऑल द सम्स, डोंट वरी, बट आई स्टिल वॉन्ट यू टू सॉल्व इट ऑन योर ओन। ओके, आफ्टर वी कम्प्लीट द होल टेक्सचुअल सम द एंटायर सिलेबस, वी विल ऑल्सो स्टार्ट द आर डी सेशन। वेल आर डी इज नॉर्मली द सी बी एस ई, बट द डिफिकल्टी लेवल इज वेरी गुड, एंड इफ यू वॉन्ट टू गिव योर सेल्फ प्रैक्टिस ऑफ द कॉन्सेप्ट, इट्स अ वेरी गुड बुक। सो आई विल बी स्टार्टिंग विद दैट सेशन ऑल्सो, एंड इफ यू हैव लाइक्ड द वीडियो एंड इफ यू हैव एनी डाउट, यू कैन राइट मी इन द कमेंट बॉक्स, एंड इफ यू हैव लाइक द वीडियो देन काइंडली शेयर इट विथ योर फ्रेंड्स। पढ़ो और पढ़ाओ, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। विल मीट यू इन द नेक्स्ट लेक्चर, बाय, टिल देन एंजॉय लर्निंग।